नमस्कार, रेसिपी किचन यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आजकल आंवले का सीज़न है, तो चलिए आंवले का अचार बनाते हैं, जिसे बनाकर महीनों तक खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर मैंने 400 ग्राम के लगभग आंवला लिया है। उसे एक कुकर में डालेंगे और साथ ही 1 गिलास पानी डालकर 1 सीटी आने तक उबाल लेंगे। देखिए 1 सीटी लग चुका है, तो अब गैस ऑफ कर देंगे और कुकर को अपने आप ठंडा होने देंगे। तब तक के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए एक तवा गरम करेंगे। अब 1 बड़ा चम्मच जीरा डालेंगे, 2 बड़ा चम्मच सौंफ डालेंगे, 1.5 चम्मच मेथी के दाने डालेंगे और 1 चम्मच पीला सरसों और 1 चम्मच काला सरसों के दाने डालेंगे और उसे लो फ्लेम पर खुशबू आने तक भून लेंगे। मसाले को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। हमारा मसाला भून चुका है, तो अब इसको थोड़ा सा मोटा दरदरा पीस लेंगे और इसे अलग रख देंगे। अब कुकर ठंडा हो चुका है, तो कुकर का ढक्कन अब खोल लेंगे और आंवले को एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम आंवले का बीज निकाल लेंगे। आंवले को उबालने की वजह से बीज आराम से निकल जाता है, तो सारे आंवले से बीज को निकाल लेंगे और एक बर्तन में रखते जाएंगे। अब एक कढ़ाई में 200 ग्राम सरसों का तेल गरम करेंगे। तेल हमारा अच्छा से गरम हो चुका है, तो अब गैस को ऑफ कर देंगे और इसे 4 से 5 मिनट तक ठंडा करेंगे। तेल हमारा थोड़ा ठंडा हो चुका है, तो अब इसमें आधा चम्मच हींग डालेंगे और फिर इसमें आधा कटोरी हरी मिर्च डालेंगे। तेल हमारा थोड़ा गर्म था, तो हरी मिर्च थोड़ा सा पक जाएगा। फिर इसमें 2 चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे, साथ ही आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इससे अचार का कलर बहुत अच्छा आएगा। और साथ ही इसमें 1 चम्मच चिली फ्लेक्स भी डालेंगे और आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच मंगरेला डालेंगे और इन मसालों को तेल में चला लेंगे। मसाले अच्छे से मिल चुके हैं और मसालों का कच्चापन भी थोड़ा निकल गया है। तो अब इसमें बीज निकाले हुए आंवले को डालकर इसे भी तेल और मसालों के साथ मिला लेंगे। अब इसमें भुना हुआ मसाला डालेंगे और साथ ही 2 बड़े चम्मच नमक डालेंगे और एक बार फिर इसे मिक्स कर लेंगे। फिर इसे 1 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि अचार अच्छे से ठंडा हो जाए। अचार हमारा ठंडा हो चुका है, तो अब इसे साफ और सूखा हुआ जार में डालेंगे। तो लीजिए, हमारा आंवले का अचार बनकर तैयार है। आप इस अचार को 6 महीने तक आराम से खा सकते हैं। बीच बीच में इसे धूप भी दिखा सकते हैं। यह अचार बिल्कुल भी खराब नहीं होगा। स्वाद इतना अच्छा है कि आप अगर एक बार बनाएंगे तो बार बार ज़रूर बनाएंगे। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर से बताएं और लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।